Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com. हेलो एंड वेलकम टू testbook.com एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल। सो गाइज, आज है वेडनेसडे और आपको जो टॉपिक पढ़ना है आज वो बेसिकली स्टैटिक जीके का टॉपिक पढ़ना होता है। और करंट अफेयर का कितना ज़्यादा वेटेज है आज के एग्जाम्स में ये तो आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं आज जो टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ वो है आपके इम्पॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स ऑफ जून 2019। यानी कि जून में जितनी भी इम्पोर्टेंट अथॉरिटीज़ हुई हैं, चाहे आपके इंडिया की हो चाहे वर्ल्ड की हो, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर भी अधिकतर क्वेश्चन दिख जाते हैं, तो सारी ही अपॉइंटमेंट्स को आज हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं। मेक श्योर कि आप अपना कंटेंट को अपनी कॉपी में एटलीस्ट लिख लें ताकि एक दो बार में आपको नाम याद हो जाएंगे। तो चलिए देखते हैं जून मंथ के इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट्स। सबसे पहले आपके जनरल वीके सिंह। तो जनरल वीके सिंह जो है वो मिनिस्टर ऑफ स्टेट पोस्ट के लिए आए हैं या इस पोस्ट पर इनको अपॉइंट किया गया। सेकंड है संदीप पाटिल, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। संदीप पाटिल जो है वो एमडी आपके ट्रू कॉलर के। ट्रू कॉलर ऑलमोस्ट लोगों के फोन में होता ही है, जिससे आप पता लगा लेते हो भैया हाँ इसका फोन आ रहा है। तो भाई ट्रू कॉलर के एमडी, ट्रू कॉलर के मैनेजिंग डायरेक्टर मिस्टर संदीप पाटिल अपॉइंट हुए हैं जून मंथ में। देन आफ्टर अर्बन क्लैप जो आपकी एक ऐप है उसकी ब्रांड एम्बेसडर के पद पर अपॉइंट हुई है कृति सेनन। आप लोगों ने कई ऐड देखे होंगे, तो इस समय आपके अर्बन क्लैप के ऐड में कृति सेनन ही आपको ज्यादातर दिखाई दे रही है ना। तो भाई कृति सेनन को आपके अर्बन क्लैप के का एम्बेसडर घोषित किया गया। देन आफ्टर रुद्र रतेजा सिंह, आपका फोर्थ अपॉइंटमेंट हम लोग बात करने वाले हैं। आपके BMW ग्रुप के प्रेसिडेंट एंड CEO पोस्ट पर अपॉइंट हुए हैं रुद्र रतेजा सिंह। इनको आपके इस पोस्ट पर अपॉइंट किया गया। तो अभी हम लोगों ने 4 अपॉइंटमेंट मेनली आपके देख लिए। एक है आपका जनरल वीके सिंह जो कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट के लिए अपॉइंट हुए हैं। संदीप पाटिल जो कि ट्रू कॉलर, यहाँ पे देखो संदीप पाटिल है ना, टी लिखा है, यहीं से आप अपना थोड़ा सा ट्रिक बना लो और ट्रू कॉलर कर लो, ठीक है। कृति सेनन अर्बन क्लैप, भैया अर्बन क्लैप इनका ये तो तुम लोगों को खाली याद हो जाएगा यार, इसको याद ही करने की जरूरत नहीं है। देन आफ्टर रुद्र रतेज जो है ये आपके BMW, क्योंकि BMW यहाँ पर एक ऐसा वर्ड आ जाता है जो थोड़ा सा माइंड में स्ट्रिक करता है, तो यहाँ से आप इनका नाम भी याद कर सकते हो। इज दैट क्लियर? बढ़ेंगे नेक्स्ट है आपके MLA पोसम खिमहुन। तो MLA पोसम खिमहुन जो है ये प्रोटम स्पीकर बने हैं 7th नंबर के अरुणाचल प्रदेश की लेजिस्लेटिव असेंबली के। यानी कि आपके अरुणाचल प्रदेश में जो विधानसभा है उस विधानसभा की 7वें नंबर की विधानसभा के प्रोटम स्पीकर यानी कि कार्यवाहक अध्यक्ष है ना, स्पीकर को अध्यक्ष कहते हैं, उस पोस्ट पर आपके MLA पोसम खिमहुन इस पॉइंट पर या इस पोस्ट पर अपॉइंट किए गए। हमेशा स्पीकर के बारे में थोड़ा सा याद रखा करो, स्पीकर आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट पोस्ट हो जाती है, ठीक है। देन आफ्टर आती है शिफाली जुनेजा। शिफाली जुनेजा जो है ये आपके इंडिया रिप्रेजेंटेटिव है इन द काउंसिल ऑफ इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि ICAO में, ठीक है। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन में इंडिया को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? तो शिफाली जुनेजा इसको रिप्रेजेंट कर रही हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपके श्रीमती सी दास। तो श्रीमती सी दास जो है ये डायरेक्टर अपॉइंट की गई हैं ऑफ गुरुदेव टैगोर इंडियन कल्चर सेंटर इन मैक्सिको में, ठीक है। ये भी आपका एक ऐसा अपॉइंटमेंट है जो अगर आप थोड़ा सा छोड़ना चाहो तो स्किप कर सकते हो, इतना डीप में क्योंकि पूछा नहीं जाता है। देन आफ्टर आते हैं काफी इंपॉर्टेंट जस्टिस रविशंकर झा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट होगा ये एक्टिंग चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ऑफ मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में ये काम कर रहे हैं, क्योंकि पहले एक टाइम था कि आपसे केवल सुप्रीम कोर्ट के ही पूछे जाते थे, और लेकिन अब आज के एग्जाम्स में आपके हाई कोर्ट से भी क्वेश्चन अगर बनता है तो डेफिनेटली वो नहीं छोड़ेंगे। और जस्टिस रविशंकर झा का जो अपॉइंटमेंट है वो हाई कोर्ट के केस में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन रहा है। कौन सा हाई कोर्ट?
तो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट। अब अगर आपने ये देख लिया है कि मध्य प्रदेश हाईकोर्ट से ये अपॉइंटमेंट है, तो यहाँ से आप ये क्वेश्चन भी कवर करो कि भाई मध्य प्रदेश में कितनी विधानसभा में कितनी सदन संख्या है, या फिर मध्य प्रदेश के इस समय सीएम कौन है, या फिर मध्य प्रदेश के गवर्नर पोस्ट पे कौन है। ये सारी चीजें भी आप यहाँ से कवर करोगे, क्योंकि करंट अफेयर में मध्य प्रदेश टर्म आ गया है। क्लियर है? बढ़ेंगे नेक्स्ट है आपके पीवी आचार्य, जो कि मणिपुर स्टेट के गवर्नर। तो भाई आरआरबी, एनटीपीसी या रेलवे के हर पेपर में एक गवर्नर और एक सीएम, ठीक है, और प्लस सीईओ, ये 3 ऐसे टर्म है जो पक्का आपके रखे हैं। इन 3 टर्म से आपको क्वेश्चन मिलना ही मिलना। तो पीवी आचार्य उनमें से कोई एक ऐसा अपॉइंटमेंट है जिससे आपका क्वेश्चन पुट हो सकता है, और गवर्नर ऑफ मणिपुर की पोस्ट पर इनको अपॉइंट किया गया। देन आते हैं आपके नरेंद्र बत्रा। नरेंद्र बत्रा आपके इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदस्य हैं। इनको इस कमेटी में इंपॉर्टेंट रखा गया है। ओलंपिक्स क्योंकि अभी आपके नॉर्मली हमेशा चर्चा में रहते हैं, तो यहाँ पे भी आपका एक क्वेश्चन फ्रेम जो है वो हो सकता है। देन आफ्टर मेटे फ्रेडरिक्सन। तो मेटे फ्रेडरिक्सन ये डेनमार्क की प्राइम मिनिस्टर पद पर अपॉइंट हुई हैं। तो डेनमार्क के बारे में अगर आप पढ़ रहे हो तो एटलीस्ट डेनमार्क में आप कैपिटल देख लेना, वहाँ की करेंसी देख लेना। प्राइम मिनिस्टर तो करंट अफेयर में आ ही गया है। क्लियर? और मुझे लगता है ये आपको याद भी रह जाएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट है आपके मोहम्मद ओदुल गाजाउदी जी। तो यहाँ पर जो इनका अपॉइंटमेंट है वो है आपके मॉरिशस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के पोस्ट पर ये आपके अपॉइंट किए गए हैं। नेक्स्ट है आपके शारदा के आर या कुमार खोता जी। तो बेसिकली ये आपके नेशनल हाउसिंग बैंक के एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर पोस्ट पर अपॉइंट किए गए। देन आफ्टर येरी मीना आपके हीरो मोटर कॉर्पोरेशन जो है उसके ब्रांड एम्बेसडर है। ब्रांड एम्बेसडर करंट अफेयर में अक्सर पूछे जाते हैं, तो ब्रांड एम्बेसडर को वैसे भी ना ही छोड़ने की गलती करना, ठीक है। तो येरी मीना आपके हीरो मोटर कॉर्पोरेशन के ब्रांड एम्बेसडर पद पर नियुक्त हुए। अरविंद कुमार काफी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है इनका, क्योंकि आपके इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया है अरविंद कुमार जी को। तो पॉलिटी में जितनी भी जो अथॉरिटी होती है, चाहे वो प्रेसिडेंट हो, वाइस प्रेसिडेंट हो, प्राइम मिनिस्टर हो, सीएम हो, गवर्नर हो, एजीआई हो, कैग हो, इंटेलिजेंस ब्यूरो के हेड हो, यूपीएससी के हेड हो, इलेक्शन कमीशन के हेड हो, स्पीकर्स हो या सेक्रेटरीट्स हो, ये सारी पोस्ट आपके करंट अफेयर के प्रोस्पेक्टस से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, और आपको कई बार क्वेश्चन भी इसमें देखने मिलता है। तो यहाँ पे ये अरविंद कुमार जी का अपॉइंटमेंट आपका डेफिनेटली क्वेश्चन बना देगा, तो इसको याद रखोगे। देन आफ्टर आती है आपकी डेल्फाइन विग्यूअर होवासे। तो ये है आपकी लॉरियल की प्रेसिडेंट हैं। ये आपका जो लॉरियल है ब्रांड, उसकी अध्यक्ष पद पर ये नियुक्त करी गई हैं। आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपके सामंत कुमार गोयल रॉ यानी कि चीफ ऑफ द रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। एक मूवी आई थी ना सलमान खान की, कुछ रॉ एजेंसी, उसमें शायद आप लोगों ने देखा होगा। तो भाई रॉ एजेंसी अपने यहाँ की एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, तो उसमें आपके हेड चीफ कौन अपॉइंट हुए हैं? तो सामंत कुमार गोयल इस पद पर अपॉइंट किए गए हैं। देन आफ्टर आपके सुरेंद्र आहूजा आपके एमडी है बोइंग डिफेंस इंडिया के, यानी कि बीडीआई के एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर पोस्ट पर अपॉइंट किया गया है सुरेंद्र आहूजा को। देन आफ्टर आपके बारबारा छप्पन आपके सीईओ है समिट कमिटी ऑफ फॉर एपेक 2021। आपके एपेक के लिए इनको बेसिकली सीईओ पोस्ट पर अपॉइंट किया गया है, ठीक है। तो एपेक 2021 में जो है इस पोस्ट के लिए आएंगे। एपेक का मतलब होता है आपका एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन, जो कि आपकी एक इंटर गवर्नमेंटल फोरम होती है। 21 पैसिफिक रिम मेंबर इसके अंडर नॉर्मली होते हैं। इसका हेडक्वार्टर सिंगापुर में है और इसके फाउंडर वॉब हॉके थे, ठीक है। और 1989 में आपका ये बेसिकली फाउंडेड किया गया था आपकी ये कमेटी, ठीक है। तो ये आपको इसमें याद रखना है, सीईओ पद पर ये आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट है आपकी मिसेस दीपा गोपालन वाधवा आपकी मैन ट्री लिमिटेड इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनी है ये आपके इस कंपनी की। देन आफ्टर आपके कृष्ण स्वामी नटराजन, तो ये आपके हैं डायरेक्टर जनरल ऑफ इंडियन कोस्ट गार्ड। तो ये भी आपके एक इम्पॉर्टेंट अथॉरिटी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट है आपके मेघाथोटी
सुचहरिता, तो ये होम मिनिस्टर पद पर अपॉइंट हुए हैं आपके आंध्र प्रदेश के। देन आफ्टर आपके जस्टिस धीरूभाई नारायण भाई पटेल, तो जस्टिस धीरूभाई नारायण भाई पटेल आपके दिल्ली हाई कोर्ट, यानी कि जून मंथ में आपके 2 हाई कोर्ट के अपॉइंटमेंट हैं। और तीसरा भी आपको दिख रहा है जस्टिस प्रशांत कुमार, जो कि एक्टिंग चीफ जस्टिस है झारखंड हाई कोर्ट के। ठीक है, तो 3 अपॉइंटमेंट आपके जुडिशरी से रिलेटेड आ रहे हैं, काफी इंपॉर्टेंट होंगे, याद भी करें। देन आफ्टर आपके आर के छिब्बर इंटरिम चेयरमैन है आपके जम्मू कश्मीर बैंक के या JNK बैंक के। तो ये आप लोगों ने अभी कंप्लीट यहाँ पे आगे देखेंगे। नेक्स्ट है आपके नूर सुल्तान नज़ारबायेव। तो नूर सुल्तान नज़ारबायेव जो है, जो कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट है, और कजाकिस्तान का क्वेश्चन लास्ट टाइम भी काफ़ी बार आया था पेपर में। तो कजाकिस्तान से रिलेटेड उनकी करेंसी, उनकी कैपिटल, उनके प्रेसिडेंट, उनके प्राइम मिनिस्टर और इंडिया से ट्रीटी, है ना, इन सारी चीज़ों को डेफिनेटली आप एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट है आपके एन गोपाला स्वामी इलेक्टोरल ऑफिसर है आपके BCCI एनुअल जनरल मीटिंग के। ठीक है, देन आफ्टर आपका मृत्युंजय मोहपात्रा जो है, ये आपके चीफ यानी कि अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए आपके IMD के। IMD होता है आपका इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, यानी कि इस पद पर इनको अपॉइंट किया गया है। इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, क्वेश्चन डेफिनेटली बना सकता है। देन आफ्टर राजनाथ सिंह, अमित शाह, निर्मला सीतारमन एंड मिस्टर नरेंद्र सिंह, ये एक्स ऑफिशियो मेंबर हुए हैं आपके थिंक टैंक के। तो थिंक टैंक के और एक्स ऑफिशियो मेंबर, यानी कि एक तरह से पदेन सभापति जो है, वो पदेन सभापति पद पर इन लोगों को अपॉइंट किया गया है। ठीक है, यहाँ पे थिंक टैंक का मतलब क्या होता है? तो थिंक टैंक बेसिकली एक पॉलिसी इंस्टीट्यूट रिसर्च सेंटर ये होता है, जहाँ पे आपके जो भी कंसर्निंग टॉपिक होते हैं आपके एडवोकेसी से या फिर पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी से, टेक्नोलॉजी से, कल्चर से, इन सब चीज़ों से ये रिलेटेड होता है आपका थिंक टैंक। क्लियर? ओके, नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट है आपके गियानी इन्फैंटिनो जो है, ये प्रेसिडेंट आपके फुटबॉल गवर्निंग बॉडी यानी कि फीफा के मेन प्रेसिडेंट पद पर अपॉइंट हुए हैं। तो फीफा चूंकि स्पोर्ट्स कॉन्सेप्ट से अगर क्वेश्चन बनता है तो इस तरह के करंट अफेयर में ये क्वेश्चन आपको इस अथॉरिटी से डेफिनेटली दिख जाएगा। देन आफ्टर आपकी अबीदाली जेड नीमुच वाला, तो अबीदाली जेड नीमुच वाला जो है ये CEO है और आपके MD है विप्रो के। विप्रो भी आपकी एक ऐसी कंपनी है जो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहती है, तो आपके CEO के क्वेश्चंस आपको बहुत ज़्यादा देखने मिलते हैं। तो ये अपॉइंटमेंट भी आपको एक क्वेश्चन दिलवा सकता है। देन आफ्टर आपके तिजानी मोहम्मद बांदे, ये आपके प्रेसिडेंट हुए हैं UN जनरल असेंबली के। UN जनरल असेंबली काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम में आपको डेफिनेटली मिल सकती है। देन आफ्टर आपके प्रमिला जयपाल, जो कि प्रेसिडेंट है ओवर द US हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। तो मुझे लगता है आप इंडियन अपॉइंटमेंट्स ज़्यादा जल्दी याद कर लोगे एज कंपेरिजन टू फॉरेन अपॉइंटमेंट्स। तो मेक श्योर कि पहले आप फॉरेन अपॉइंटमेंट्स याद करो और देन आफ्टर आप इंडियन अपॉइंटमेंट्स की तरफ मूव हो, क्योंकि वो आपको ज़्यादा जल्दी याद हो जाएंगे। फाइट आपको यहाँ पर मारनी पड़ेगी। नेक्स्ट है आपके SS चाहर हेड ऑफ टीकनपुर बेस्ड BSF एकेडमी, आपकी जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स एकेडमी है टीकनपुर बेस की, उसके हेड, उसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है SS चाहर को। देन आफ्टर प्रयुत चान ओछा जो है, ये आपके प्राइम मिनिस्टर हैं थाईलैंड के। काफ़ी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट इस तरह का, थाईलैंड के प्रधानमंत्री कौन है, इस तरह के क्वेश्चंस बहुत देखने मिलते हैं। देन आफ्टर राकेश मखीजा चेयरमैन है आपके एक्सिस बैंक के। काफ़ी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट जो आपको एक क्वेश्चन डेफिनेटली दिलवा सकता है। देन आफ्टर आपके नायब बुकीली आपके प्रेसिडेंट हैं ऑफ इल सेल्वाडोर के प्रेसिडेंट पोस्ट पर इनको अपॉइंट किया गया है। देन आफ्टर है आपके वीपू शिवा कोलुंदू। तो वीपू शिवा कोलुंदू जो है, ये स्पीकर है आपके पुदुचेरी असेंबली यानी कि पौंडीचेरी जो असेंबली है उसके स्पीकर पोस्ट पर इनको अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट है अनीता भाटिया, असिस्टेंट सेक्रेटरीट जनरल की पोस्ट पर अपॉइंट की गई हैं। देन आफ्टर श्री अर्जुन मुंडा,
यूनियन मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट होगा ये, इससे रिलेटेड क्वेरी काफ़ी मिलते हैं। तो श्री अर्जुन मुंडा आपके यूनियन मिनिस्टर हुए हैं ट्राइबल अफेयर के, यानी कि एक संघ मंत्री है आपके अनुसूचित जनजाति वाले अफेयर में। देन आफ्टर नम्रता मेनन आपकी गोवा की ब्रांड एम्बेसडर के पद पर इनको नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर आपके चारों के चारों जो अपॉइंटमेंट है वो आपके इंडियन अपॉइंटमेंट है, तो इसलिए आपको यहाँ पे याद करना इसको आसान भी हो जाएगा और ज़रूरी भी। ओके या तो हियर वी कंप्लीट सम इम्पॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स। चूंकि अपॉइंटमेंट केवल जून मंथ के हैं तो मैं आपको वैसे भी समझ में आया होगा कि वीडियो शॉर्ट होगा, बिकॉज जून मंथ के अपॉइंटमेंट में और सारे अपॉइंटमेंट डालने का कोई सेंस नहीं था। ठीक है, तो बैक टू द स्क्रीन प्लीज। ओके, सो ये केवल जून मंथ के हैं, इससे पहले मैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ठीक है, और मई का शायद स्किप्ड है, तो इनके अपॉइंटमेंट मैं ऑलरेडी एक बार करा चुकी हूँ। तो आप पहले ही जाकर के प्रीवियस ईयर वीडियोस जो है वो आप एक बार ही प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, वहां से आपको वो 4 मंथ के कवर हो जाएंगे, और जून का भी करा दिया गया है तो ये भी आपको कवर हो जाएगा। आई होप सो आपको अपॉइंटमेंट से रिलेटेड ये टॉपिक अच्छा लगा होगा, और हर महीने हम लोग इसको कंटिन्यू करने की भी कोशिश करेंगे, क्योंकि अपॉइंटमेंट्स याद करना somewhat ट्रिकी हो जाता है। तो गाइस, here we complete your important topic, that is important appointment of June month. Don't forget to hit the like button. RRB CBT NTPC का जो आपका क्रैश कोर्स है वो ऑलरेडी लॉन्च कर चुका है टेक्स्ट बुक, तो आप ये भी देख सकते हैं। वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें सारी चीज़ें ऑलरेडी मेंशन है। वेल, दिस कोर्स कंटेन 30+ लाइव क्लासेस एंड 50+ video lessons as well as for your practice, for your accuracy, for your speed. There is 20+ quizzes and 15+ ebook. Back to the screen. Okay, so here we complete your important chapter. Thank you so much, and don't forget to hit the like button. Don't forget to subscribe our channel. Thank you.